देख भाई, जिंदगी जीना आसान नहीं होता, बिना संघर्ष कोई महान नहीं होता। जब तक न पड़े हथौड़ी की चोट, पत्थर भी कभी भगवान नहीं होता। देख भाई, कीमत पानी की नहीं प्यास की होती है, कीमत मौत की नहीं सांस की होती है। प्यार तो बहुत करते हैं दुनिया में, पर कीमत प्यार की नहीं विश्वास की होती है। देख भाई, तन्हा बैठकर न देख हाथों की लकीर अपनी, उठ बांध कमर और लिख दे तकदीर अपनी। देख भाई, खुद पर हो विश्वास और कर्म पर हो आस्था, फिर कितनी ही बाधा आए मिल जाता है रास्ता। देख भाई, जिन्हें सपने देखना अच्छा लगता है उन्हें रात छोटी लगती है, और जिन्हें सपने पूरे करना अच्छा लगता है उन्हें दिन छोटा लगता है। देख भाई, मेरे पीठ पे जो जख्म है